हेलो। आज हम डिस्कस करने वाले हैं दिल में दर्द और खांसी और सांस फूलना, चेस्ट पेन, कॉफ और डिस्पोनिया। दिल में दर्द, खांसी और सांस लेने का दिक्कत ये रोग नहीं है, बल्कि ये रोग का लक्षण है। किसी भी कारण के वजह से ठंडे लगना और अन्य रोग का संक्रमण आने के वजह से भी ये हो सकता है। ज़्यादा खांसी आते हैं हम जब स्मोक करते हैं और जो डस्ट नोज में आते हैं, तो इसके वजह से भी, एलर्जी की वजह से भी ये हो जाते हैं। तो इस खांसी की वजह से छाती में दिल में दर्द फील होना और सांस लेने की दिक्कत आते हैं। हमारे लंग्स में जो ब्लड आर्टरी में जो पैथवे बन के चल जाते हैं। उसका भासमान जो ब्लड वो जो जीवाणु है उसके संक्रमण कर जाते हैं। Example is pulmonary thrombosis. प्रेग्नेंसी के संबंधित जो बच्चा प्रसव होते हैं, तो इस समय मिट्रल स्टेनोसिस, सर्जिकल ऑपरेशन के बाद भी ये आक्रमण हो जाते हैं। इसका लक्षण क्या है? सडनली जो बीमार व्यक्ति है उसका खांसी शुरू हो जाता है, सांस लेने का दिक्कत आते हैं, पीछे पीठ में ठेस देने से दिक्कत आते हैं, खांसी से बलगम उठते हैं, कभी कभी नहीं उठते हैं। ये दीर्घस्थायी होते हैं। दिल में एक दर्द फील होता है, बहुत ज़्यादा फील हो जाता है कुछ समय के बाद। खांसी के साथ भी बुखार भी आ जाते हैं। कोई रोगों से, इन्फेक्शन के वजह से भी, ज़्यादा सांस कष्ट के समय जो हमारे दिल में लेफ्ट साइड में दोनों के बेस्ट के मिडिल सेक्शन में दर्द फील होते हैं। अनदर पोर्शन खांसी से ब्लड भी आ जाते हैं। इम्यूनिटी 2 से 4 दिन दिल में क्रैक्शन साउंड आ जाते हैं। तो इसके इलाज क्या है? हम दर्द से पैरासीटामोल भी यूज कर देते हैं। तो पैरालाजिन 500 mg, टैबफिया 500 mg, टैब एच 500 mg एंड टैब सार्विजेसिक 500 mg। ये इसका मात्रा है एक टैब 3 बार खाने के बाद। एस्पिरिन संयुक्त जो दवाइयाँ आते हैं, तो इकोस्प्रिन 300 mg and एनास्प्रिन is 300 mg and इकोप्रिन 300 mg and डी एस्पिरिन 300 mg। ये एक करके 3 बार खाने के बाद। और उसके बाद आते हैं
पैथिडीन हाइड्रोक्लोरो। जो मेडिसिन आते हैं इसका इंजेक्शन भी आते हैं। इंजेक्शन पैथिडोन हाइड्रोक्लोर 500 से 100 mg। सो 1 इंजेक्शन मांसपेशियों द्वारा ये ले जाते हैं। और एमोक्सिसिलिन संयुक्त जो मेडिसिन आते हैं क्या पेंटामॉक्स 250 से 500 mg, टैब बैक्नामॉक्स 200 से 500 mg, कैब एमॉक्स 250 500 mg एंड टैब सिनामॉक्स 250 से लेकर 500 mg। सो ये एक करके 8 घंटे अंदर ये सेवन करना होता है। उसके बाद आते हैं कोट्रामोक्साजोल। जो संयुक्त मेडिसिन आते हैं डेकोट्रिम, सार्विट्रिम एंड सार्वोप्रिम। ये प्राप्त वयस्कों के लिए 2 टैब शाम खाने के पहले 5 से 7 दिन, ठीक है। सो इस मेडिसिन खाने से पानी ज़्यादा सेवन करना, ठीक है। उसके बाद ऑक्सीटेट्रासाइक्लिन जो मेडिसिन आते हैं उसका मेडिसिन नहीं, इसके इंजेक्शन आते हैं। इंजेक्शन रनामाइसिन 2 cc करके मांसपेशियों द्वारा इंजेक्शन लगाते हैं। सो खांसी से बालगम उठने से हमें क्या करना है, गुआफेनोसिन एंड ट्रिप्रोलिडिन बीपी और सीउडोएफेड्रिन बीपी। सो इस संयोग जो दवाइयाँ आते हैं टैब सिरप तुस्का, सिरप टाइकोडिन, सिरप कॉपनील। सो 2 चम्मच करके 3 बार 10 दिन। तो हम जब पेशेंट को देखते हैं सांस लेने के दिक्कत आ रहा है, उसका साल्ब्यूटामॉल भी दे, साल्ब्यूटामॉल समझो जो मेडिसिन हम दे सकते हैं। सो टैब साल्ब्यूटामॉल 2 to 4 mg, टैब ब्यूटल 2 to 4 mg, टैब ब्रोडिल एंड टैब वेंटोलिन 2 to 4 mg एंड टैब साल्मोनिल। ओके। सो ऐसे करके जो प्राप्त हो उसके लिए 4 mg 3 बार। सो उसके बाद आते हैं थियोफाइलिन सोडियम ग्लाइकोसिनेट संयुक्त मेडिसिन। सिरप टैब थियोनेट, सिरप टैब थैंगलेट, सिरप टैब थियोलेट, जो हमें एक करके 3 बार खाना आवश्यकता पड़ता है। सो जो रोगी होते हैं तो उसका मल्टीविटामिन एंड मिनरल भी प्रयोजन होते हैं। तो ऐसे भी टैब साल्विटेम, एरिस्टोविटेम एंड वीप्लेक्स ऐसे करके खाने के जब सुबह खाने के बाद एक। सो हमें प्रिवेंशन क्या है? प्रिवेंशन एक्ट है जो जिसका कठिनाई आक्रमण हो जाते हैं, उसका सांस नाली में ऑक्सीजन का प्रयोजन पड़ जाते हैं। ठंडे ना लगाकर अच्छा होता है। स्मोक नहीं करना, ठीक है। सब बुरे खाना नहीं खाना। ठंडा फूड नहीं खाना। तो ज़्यादा सिरप नहीं लेना, ठीक है। एग्जाम्पल है इंजेक्शन टैब एंड्रोक्सिल एंड सिप्रोफ्लॉक्सासिन। ये मेडिसिन ये सिरप ज़्यादा नहीं लेना, ठीक है। आज के लिए इतना ही मैं रखती हूँ।